Hello everyone, it's YC270 and welcome back to another video on the channel. Guys, today I'm going to be teaching you all how to solve the 3x3 Rubik's Cube using the beginner's method. So please like the video, subscribe to my channel, comment down anything if you like to say, and enjoy. And without any further ado, let's just get right into the video. सो गाइस, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि एक 3x3 रूबिक्स क्यूब को कैसे सॉल्व किया जाता है। और मैं आपको इसको सॉल्व करने से पहले बता दूं, आपको इसकी नोटेशंस आनी चाहिए, जैसे कि R है, L है और U है, D है, B है, F है। इस तरह अगर आपको नोटेशंस आएंगी तो आपके लिए क्यूब बनाना इंतहाई आसान हो जाएगा। और ये स्टेप जो मैं आपको ट्यूटोरियल बताने लगा हूँ, जो आपको मैं प्रोसीजर बताने लगा हूँ, ये बहुत आसान है और बस इसके लिए टाइम चाहिए। लेकिन बिगिनर्स के लिए बस आपको क्यूब बनाना आना चाहिए, बाकी एडवांस ट्यूटोरियल्स आप बाद में भी देख सकते हैं। इसलिए चलिए फिर अब मैं इसको स्क्रैम्बल करता हूँ और फिर स्टार्ट करते हैं। तो वाइट लेयर को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहला काम हर क्यूब के मेथड में ये करना है, आपको एक वाइट क्रॉस बनाना है। वाइट क्रॉस आपको ऐसा दिखेगा और उसकी रिबन्स बनी होंगी, यानी कि यहाँ अगर यहाँ वाइट है और यहाँ ऑरेंज है तो वाइट वाइट ऑरेंज ऑरेंज, वाइट वाइट ग्रीन ग्रीन। तो इस तरह आप करेक्ट एच पीसेस सही तरह आप लगाएंगे तब आपका क्रॉस मुकम्मल हो जाएगा। और फिर आप आराम से पहली लेयर में ये 4 कॉर्नर पीसेस डाल सकते हैं। कॉर्नर पीसेस में आपको पता है 3 कलर्स होते हैं और एज पीस में 2 कलर्स होते हैं, और दोनों ही कलर्स रिकग्निशन की बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो सबसे पहले क्रॉस बनाने के लिए सबसे आसान मेथड मैं आपको बताता हूँ। आप सबसे पहले क्यूब को फ्लिप करें कि येलो साइड आपके ऊपर हो। उसके बाद आप क्या करें, सबसे पहले आपने ढूंढने हैं वाइट एज पीसेस। वाइट एज पीसेस पूरे क्यूब में सिर्फ 4 हैं, क्योंकि सिर्फ 4 ही ऐसे एजेस हैं जो वाइट के साथ कोइंसाइड कर रहे हैं। तो फिर हम सबसे पहले क्या करेंगे, येलो साइड को ऊपर रखेंगे। उसके बाद वो सारे वाइट एजेस ढूंढ के उनको येलो के ऊपर एक प्लस या क्रॉस सी शेप बनाएंगे। तो अब मैं आपको बताता हूँ वो कैसे करना है। आप पूरे क्यूब को आप देखें और ध्यान से आपने क्यूब को इस तरह मूव करना है। अगर आप इस तरह या इस तरह मूव करेंगे तो आप भूल जाएंगे कि कौन सा पीस कहाँ पे है। तो इसीलिए आप क्यूब को इसी तरह पकड़ें और येलो साइड ऊपर हो। तो आप सबसे पहले अपना पहला वाइट एज पीस ढूंढें। अब हमारे सामने हमारी स्क्रीन पे एक नज़र आ रहा है ये पीस वाइट ग्रीन। आपने इसे वाइट साइड के ऊपर लाना है कि क्रॉस बन जाए। तो आप ये कैसे करेंगे, आप इसको बस ऊपर ले आएंगे आर मूव करके राइट क्लॉकवाइज, तो ये ऊपर आ जाएगा। उसके बाद आप अपना दूसरा पीस ढूंढें। अब ये देखें, ये रेड वाइट पीस ये ऊपर ही लगा हुआ है, लेकिन ये फ्लिप्ड है। अब जब कोई पीस फ्लिप्ड होता है तो आपने उसको सीधा करने के लिए क्या करना है, उस पीस को अपनी तरफ फेस करें। उसके बाद आप करें एफ आर। आप एफ़ या एल प्राइम भी कर सकते हैं, तो उसके बाद भी हो जाएगा, लेकिन इस केस में हमारी लेफ़्ट साइड पे ग्रीन है तो आसानी के लिए हमने पहले आर कर दिया। उसके बाद हमने देखा कि हमारा अगला पीस यहाँ पे है ब्लू वाइट, तो इसको हम बस F2 एक बार करें तो ये ऊपर आ जाएगा। ये हमारे 3 एज पीसेस वाइट के हो गए। अब आखिरी एज पीस रह गया है जो कि यहाँ आएगा, और चूँकि यहाँ ग्रीन ब्लू रेड हो गया है तो अब आखिरी ऑरेंज रह गया है जो कि ये है। अब इसको ये भी फ्लिप्ड है, इसीलिए हम क्या करेंगे, इसको अपनी तरफ लाएंगे सामने, और फिर हम इस मामले में हम F प्राइम करेंगे क्योंकि ज़्यादा नज़दीक इसके ये है। तो हम F प्राइम करेंगे और फिर R करके इसके ऊपर लेंगे। लेकिन फिर यहाँ से रेड पीछे हो गया F प्राइम की वजह से, तो हम वापस इसको F करके ऊपर लेंगे। तो गाइस, हमारा यहाँ क्रॉस कंप्लीट हो गया है येलो पे। अब हमने इसको वाइट पे लाने के लिए क्या करना है, आप येलो लेयर को देखें और देखें आपके सामने कौन सा कलर है। अब इस केस में हमारे सामने रेड है, तो आप क्या करें, इसको मूव करते रहें जब तक आपके सामने मैचिंग कलर नहीं आ जाए। रेड कलर आ गया, आप इसको F2 करके नीचे ले आएँ। उसके बाद आप अगले पे जाएं, ऑरेंज को आप मूव करते रहें, ऑरेंज भी आ गया, ऑरेंज को भी F2 करके नीचे ले आएँ। उसके बाद आपके पास ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर को आप 2 बार मूव करें, ग्रीन कलर आ गया, इसको भी नीचे ले आएँ। उसके बाद आपके पास ब्लू है, इसको भी एक बार करें, इसको नीचे ले आएँ, और आपका वाइट क्रॉस कंप्लीट है। तो ये इंतहाई आसान और बेसिक स्टेप है वाइट क्रॉस बनाने का। और भी बहुत सारे स्टेप्स हैं, लेकिन वो कुछ एडवांस में चले जाते हैं, कुछ आसान हैं, लेकिन ये सबसे आसान है बिगिनर्स के लिए जो बिल्कुल ही न्यू हैं।
तो इसके बाद हमारा अगला स्टेप आएगा कॉर्नर्स डालने हैं। कॉर्नर्स डालने के लिए इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि कॉर्नर्स हम डालेंगे तब वाइट लेयर कंप्लीट होगी, और जब तक वाइट लेयर कंप्लीट नहीं होगी तब तक क्यूब नहीं बन सकता। इसलिए हम सबसे पहले इसके कॉर्नर्स डालेंगे क्रॉस मुकम्मल करने के बाद। और याद है आपको मैंने कहा था कि रिबन्स बन जाते हैं, वाइट वाइट ग्रीन ग्रीन, वाइट वाइट रेड रेड। आप ये देख सकते हैं यहाँ रिबन्स बन गई हैं। तो कॉर्नर्स डालने के लिए आपने क्या करना है, आप क्यूब को फ्लिप ओवर करें, येलो ऊपर वाली साइड पे लाएं, और इस स्टेप के बाद येलो हमेशा ऊपर ही रहेगा क्योंकि उस तरह फिर बहुत आसानी हो जाएगी। अच्छा, अब आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने देखना है कॉर्नर्स आपके सामने सबसे नज़दीक कौन से हैं। अभी हम देख सकते हैं हमारी ऊपर वाली लेयर में कोई भी कॉर्नर्स नहीं है, इसीलिए सारे नीचे वाली लेयर में है, तो उनको बाहर निकालना है। और इसको बाहर निकालने के लिए कोई मुश्किल बात नहीं, बस आपने अपना दिमाग इस्तेमाल करके सोचना है इसको कैसे निकालना है। और अगर फिर भी आप नहीं सोच सकते, ठीक है, आप बस इसको ऊपर करें, इसको निकालें, और चूँकि हमने इसको ऊपर किया तो ये ख़राब हो गया क्रॉस, तो हम इसको क्रॉस को वापस ठीक करने के लिए इसको वापस नीचे लाएंगे। अब हमारा पहला कॉर्नर पीस बाहर आ गया है। अब ये है रेड, ब्लू और वाइट। क्योंकि ये रेड, ब्लू है और वाइट है, तो ये रेड, ब्लू और वाइट के बीच में आएगा, यानी कि यहाँ आएगा। यहाँ हम देख सकते हैं वाइट, ऑरेंज और ब्लू है, जो कि असल में यहाँ आना है। तो क्या हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो कॉर्नर पीस आप देख रहे हैं उसको अपने रिस्पेक्टिव कलर्स के बीच में लाएं, यानी कि यहाँ लाएं, रेड, ब्लू और वाइट के बीच में जो ये वाली लेयर है। इसके अंदर लेयर के अंदर लाने के बाद आपने क्या करना है, आपने मूव करनी है आर यू आर प्राइम यू प्राइम। यही मूव आप एक बार भी, दो बार भी, तीन बार भी या मल्टीपल टाइम्स करेंगे तो आपका कॉर्नर जैसा भी हो वो अंदर चला जाएगा। तो इसके बाद आप देखें हमारे ऊपर हमारे पास आ गया है वाइट, ब्लू, ऑरेंज, जो कि असल में यहाँ था लेकिन ये इसकी जगह आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ब्लू और ऑरेंज के बीच में लेके जाएंगे, जो कि यहाँ है, ब्लू और ऑरेंज। तो ये हमारे पास आ गया। अब हम क्या करेंगे, फिर से वही करेंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम, लेकिन देखिए यहाँ पहली बारी पे नहीं हुआ, तो हम करते रहेंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। और ये देख सकते हैं तीसरी बारी पे ये आ गया है। उसके बाद अगला कॉर्नर देखें, अभी हमारे पास ऊपर कोई कॉर्नर नहीं है, इसलिए हम इन दोनों में से कोई एक भी निकाल देंगे। हम ये वाला निकालते हैं। इसके लिए भी आप आर यू आर प्राइम यू प्राइम यूज़ कर सकते हैं। तो अब देखें ये था अपनी जगह पे ही, लेकिन ये फ्लिप्ड था, तो हम फिर से एक बार करेंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम, क्योंकि ये ग्रीन और ऑरेंज के बीच में ही है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। और आप देख सकते हैं कि ये नीचे आ गया है। और उसके बाद हमारा आखिरी कॉर्नर रह गया है, जो कि है वाइट, ग्रीन और रेड। तो इसको भी आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। और आप देख सकते हैं हमारे सारे कॉर्नर्स फिल हो गए हैं और हमारी वाइट लेयर बिल्कुल ही कंप्लीट हो गई है। अब वाइट लेयर कंप्लीट हो गया। अब आपके लिए दूसरा स्टेप है एजेस डालने हैं, और एजेस में सिर्फ दो कलर्स होते हैं, और ये एजेस डालना बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इस तरह आपकी फ़र्स्ट टू लेयर्स कंप्लीट होंगी और फिर आप आराम से थर्ड लेयर बना सकते हैं। अगर आपकी फ़र्स्ट टू लेयर सही तरह कंप्लीट नहीं तो फिर आप थर्ड लेयर कभी नहीं बना सकते, और पूरा क्यूब फिर तो वैसे ही नहीं कभी नहीं बना सकते। तो आज के लिए हम सिर्फ वाइट लेयर ही बनाएंगे, क्योंकि फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर आपको कुछ समझ नहीं आएगा। इसलिए आप क्या करें, आप अभी ये वीडियो देखें, फिर आप वाइट लेयर बनाने की प्रैक्टिस करें। जब आप वाइट लेयर सही तरह बना पाएंगे, उसके बाद दूसरी वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप देख लेना, वो है मिडल लेयर की। उसके बाद मिडल लेयर की वीडियो के बाद आपको मिलेगी OLL की वीडियो, और उसके बाद आखिर में होएगी PLL की वीडियो। 4 डिफरेंट वीडियोस होंगी ताकि आपको आराम से समझ आ जाए, और आप हर वीडियो के बाद उसकी प्रैक्टिस करें, आपको आराम से क्यूब बनाना आ जाएगा, और फिर अपने दोस्तों में दिखाएं। एक आखिरी बात मैं आपसे कह दूँ, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें अगर आपको कोई खराबी नज़र आई हो, ताकि मैं अगली वीडियो में उसको अच्छा कर पाऊँ और ताकि इम्प्रूवमेंट हो। और सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें जितना आप कर सकते हैं, अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में और अपने फ्रेंड्स में, हर जगह जहाँ आप कर सकते हैं। थैंक यू एंड सी यू लेटर।